अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी बैठियाओ की हाल है, ठीक हो? सेहतां तबीयतां जो ने, उम्मीद करना सारे भरा बेली सज्जन ठीक होने दे। ते वीडियो एक बनानी पै गई अस, मैं आखेआ चलो थोड़ी जी बना लवीए वीडियो। ते जने गल इंज अगले डंग जना मसेरे दी कुत्ती अस जर्मन शाफर्ड डेरे उत्ते कुत्ती गई ची किता फोन हो सके लै जने कुत्ती ची गई है ते कुत्ती दी ढूंढ करो। कुत्ती दी ढूंढ कर लेने अस। कुत्ती चाहते वो ही ने मुन जेठे लुट्टर कान टुट्टे उरां परां बौंदे होंदे ने जनाब स्कूटर लैके कदी अंज ते कदी अंज ये मुन तुहानू पता ताड़ तूड़ ते रखदे होए ना इन्हां मुन कुत्ती शुत्ती कदाई जनाब वेखी कुत्ती जर्मन शाफर्ड चंगी याद ते कदाई डेरे वाल कदाई गए नहीं जो भी है कोई फेरा दप्पा मारन गए ने कुत्ती वाल ध्यान दप्पा मारे ना कुत्ती जनाब साड़ी डेरे तो ची गई। सैरे आखे कुत्ती दी ढूंढ करो पूरा परां दूं त्रौन आखे बजने कुत्ती गई है ची ते इंज करो कोई कुत्ती वाली जड़ा ढूंढ करो। बंदे ही किन जनाब आखे वास्ते हो सके कुत्ती दी ढूंढ कर लेंगे। कुत्ती दी ढूंढ इंज हुई है कुत्ती हुई है कदाई बीमार हो या जो भी मसला मसैल बने जानवरां तुहानू पता बड़े मसले बन जाते हैं। वो कुत्ती लै गए हस्पताल ठीक है उत्थे कदाई बोतल शोतल लवाई ना तुहानू पता मुन शायद जाहिर तो हो जाती है ना जेड़े बंदे कोल भी होवे हो जनाब मुन जने साडे अपने ही जिन्हें कुत्ती चौक लई है कुत्ती चौक चाक के थे जनाब उन्हें साडे कार लई असें कि मुंडे ना आखो सका कुत्ती फलाने घर बद्धी ठीक है फलाने जनाब टोकरे हेठ कुत्ती इस टाइम थोड़ी असा कहेंज नहीं साढ़े को मुन कुत्ती दी वीडियो भी आस ठीक है मुन फोटो शोटो तुहानू पता मुन जट जट के बंदे रखते हैं असा उस बंदे ने वीडियो दी असा खलैक वीडियो वेखा तो कुत्ती सजान हो सका जी कुत्ती यही है थोड़ी जड़ा नहीं ये गड़बड़ है बाबा। गल केड़ी असी मुन जने जनाब इत्थे 6-7 लगे गए उस जाके असा जनाब साइयां दे बूहे ते असा बूहा खड़काया असा आखा जने कुत्ती वाली गल करो कुत्ती साड़ी किते उन्हें आखा जी केड़ी कुत्ती असा जर्मन शाफर्ड कुत्ती साड़ी इस रंगे दी वीडियो तस्वीरां साडे कोल ने उन्हें आखा जी मैं ते टोकरे हेठ बद्धी जे अपनी वेख तक लो असा कुत्ती शुत्ती अपनी वेखी असा जी कुत्ती साड़ी असा पूछा हाँ बजने गल करो कुत्ती किदों लियांदी ते किवें लियांदी उन्हें आखा जी फलाने साडे छोरे नूं फलाने बंदे जनाब कुत्ती दित्ती। असा अपने छोरे नूं पूछया भी कुत्ती किदों लियांदी है एड्डी चंगी कुत्ती जड़ा नहीं 3 कहंदे चढ़ी फ्री दी छोरे उन्होंने आखा जनाब कुत्ती मैं फ्री दी लियांदी गल केड़ी असा मुन जनाब उन्होंने आख्या कि ते ज्यादती सन बंदा दसो जाए कुत्ती चाहिए उन्हें खैर बंदा दसिया तुहानू पता मुन बंदे जाहिर नहीं कराई दे बंदे असा ढूंढ लिया जैसे चुक्की डेरे तो या जिमें भी उस गड्डी च लै गया या स्कूटरे ते लै गया जिमें भी लै गया कुत्ती वो लै लू के जनाब बेड़ी उन्हें आखा जी असा फलानी जगह लियांदी असा फलानी जगह लियांदी असा कर लेने तुहाडे वाला साले को बम से उड़ा खोल लई खोल के ते असी जनाब अपने डेरे ते लै गए उस डेरे जाके बद्धी बुद्धी तो मसलिया ना कह लै हूँ इंजे बंदे के पुत्र बनया तो हूँ कुत्ती का जड़ा नहीं पूरा ध्यान रखे ठीक है क्योंकि अगे भी तुसा जड़ा नहीं कुत्ती वाल ध्यान नहीं किया तो कुत्ती चीती तां ठीक है कुछ तुसा भी ढिली डाली रखी अगले गवेड़ ही इस गले का जड़ा नहीं कि साई भी ढिले ही ने तो ये जड़ा नहीं ध्यान रखे हूँ कुत्ती चीती तो मुड़ अगली गल कर ली सामने तो गल करने का बड़ा मकसद है कि आ डेरे डप्पे वाले जड़ा नहीं थोड़ा जिहा ध्यान दप्पा रखा करो। अजकल बड़े कान टुट्टे उरां परां बौंदे रहांदे ने कोई कट्टे बच्चे जड़ा नहीं कुत्ते जड़े चंगे जर्मन शाफर्ड उरां परां चाल लेंदे ने ये कोई नेकी कीता करो थोड़ा जिहा ध्यान दप्पा रखा करो क्योंकि अजकल हाथ मुल्क दे बड़े खराब हो गए हैं हुण पता भुख नंग पई मुल्क ते इंशाअल्लाह जनाब अड़ी अगों नवीं वीडियो तुहानू मिलन करन दियां वेखने वास्ते ते कोई डेरे डप्पे वाले ध्यान दप्पे रखा करो आ कान टुट्टियां चिक्या करो आ डेरे वाल जेड़ा कोई आ कान टुट्टा दिसे तो उन्हें चेक कढ़िया तो इंशाअल्लाह नैक्सट वीडियो च मिलांदे ते सबसक्राइब ते लाइक फॉलो ज़रूर कर छड़िया करो। अल्लाह हाफिज़।